आज हमने देसी नुस्खा लेकर आए हैं। जैसे बहुत ज़्यादा परेशान है खांसी से। एक खांसी की दवाई बहुत तगड़ी काम करती है खांसी की। देखिए आज हमने बता रहे हैं आपको ये कैसे करना है। ये मोथे की जो जड़ है इसको उखाड़ लेना है। इसको अगर पीस कर पीते हैं, जो आप गरम मसाले लेते हैं उसमें होती है दालचीनी लकड़ी, काली काली दालचीनी लकड़ी, और इसकी जो है फारे जो लगा है, अगर इसको पीस कर पीते हैं तो आपका खांसी और सांस जो फूलता है वो जड़ से ख़त्म करता है। बहुत ज़्यादा काम करता है सांस और खांसी में, बहुत तगड़ा काम करता है। ये हमारा देसी नुस्खा है, आजमाया हुआ है। आप सब भाई बहन चाहे जो परेशान हो ये आप कर सकते हैं।